Good afternoon, everyone. Bete, today we are going to start with the revision of polynomials, right? In your last exam, only three exercises came in your exams, 2.1, 2.3. So we revised the questions related to that. Now we are going to revise the questions related to the further exercises. And today I will be sending you the syllabus, full syllabus of the final term also. So polynomial chapter is there, full chapter. For sure. So let us discuss few questions from the chapter polynomials. I'll discuss the questions from NCERT and extra both side by side. Now, beta, there is the first question in your book. That is, you have to, let us take both positive first of all. You have to find the product by using the identity. Yes, Dhiren. Ma'am, I just checked out some extra question for polynomials on net and there were some different identities being used. Just say, hume a plus b plus c whole square kara hai, wahan pe a plus b plus c whole cube bhi tha aur alag identities bhi. To ma'am, hume thoda aur aage jana chahiye identities. A plus b plus c whole cube. Uski identity, agar to jaise ye dekho aapki book mein last identity given hai. X cube plus y cube plus z cube minus 3xyz is equal to that. अगर उस identity के related उसको use करके solve किया है, फिर तो करना है. मतलब फिर तो आप उसको use कर सकते हो. Otherwise नहीं. मैम वो अलग थी बिल्कुल. मतलब a plus b plus c whole cube थी. नहीं फिर क्यों करनी है? हाँ. Okay मैम. फिर नहीं करने. The identities which are in your syllabus, we have to do the questions related to that. And there are so many questions. ये जैसे ये 2.5 exercise है ना, उसके related ही there are so many questions in the books. So you have to do only that. ठीक है? Now you have to do solve this question by using the identity. You know it is the product of a binomial into a binomial. अगर हम इसको करते हैं x square plus 10x plus 8x plus 80. So that is what, that is a simple product. हमने bracket के साथ bracket को multiply कर दिया. But यहाँ पर लिखा है you have to use the identity. So when you are to use the identity, then what is the identity we having? X plus a into x plus b, that is equal to x square plus a plus b x plus a b. ये आइडेंटिटी आपको यूज करनी है. इन दिस यू कैन सी द फर्स्ट टर्म इज द सेम इन बोथ द ब्रैकेट्स एंड द सेकंड टर्म इज डिफरेंट एंड एवरीवन बेटा ऑल ऑफ यू विल पिन द बोर्ड. किसी ने गैलरी को पिन करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ सारे बच्चे बोर्ड को पिन करके रखेंगे. ठीक है? सो using this identity, what we get? X square plus 8 plus 10 into x plus 8 into 10. That is x square plus 18x plus 80. Yes? Now, what if we have one minus sign in the bracket? Now, what you have to do? Isko aap kaise likhoge? X plus 8. X plus minus 10 means again we are going to use the same identity. अब यहाँ पर हमारा first term same है x x. A क्या है 8, b क्या है minus 10. तो आप लिखोगे x square plus a plus b, b क्या है minus 10. 8 minus 10 into x plus 8 into a into b, 8 into minus 10. So, what it will become? X square. 8 minus 10 minus 2 minus 2x minus. Right? Now, using the same identity, quickly solve this. चलिए. Now again you can see the first
term is same and the second terms are different. अब identity लगाते ही करना है, तो same identity will be applied. Everyone try the question yourself, then after 1 minute I'll discuss. आंसर के लिए हैंड रेज किया है मैम. यस मैम. बोलो मैम. 9x² - 3x - 20 -20. ठीक है. नाउ सी बेटे, आवर आइडेंटिटी इज एक्स प्लस ए इन प्लस एक्स प्लस बी इज इक्वल टू x² + a + bx + ab. नाउ हेयर आवर एक्स इज व्हाट? x की वैल्यू क्या है? 3x. सो x² मींस 3x² प्लस a प्लस b. a प्लस b मतलब प्लस माइनस 5. तो प्लस माइनस माइनस ही होता है, तो डायरेक्ट लिखेंगे माइनस 5 इंटू x. x की वैल्यू क्या है? 3x प्लस ab. a इंटू b, b इज माइनस 5. So it will become 9x². 4 - 5 - 1. Minus 1 into 3x is -3x - 20. Answer. Fine. Okay. So this was the one of the identity. Then bete, second question in your NCRT, it is very simple. You are not to multiply directly. सिर्फ सुन लो, करना नहीं है. इसको कहते हैं directly multiply नहीं करना. So you all know how to do this sum. 100 + 3 100 + 7. अब वही identity लगा के जो पिछले sum में लगाई है. ठीक है, क्या बनेगा? 100² प्लस 3 + 7 इंटू 100, 3 × 7 1000, एंड देन व्हाट एवर वी विल बी गेटिंग द आंसर. दिस इज वेरी इजी. 100 + 4 100 - 4. नाउ हेयर विच आइडेंटिटी वी कैन अप्लाई? A plus B into A minus B. That you know, A plus B into A minus B is A² - B². So it will be 100² - 4² जो भी आएगा. This is very simple. Now next. So I'm just taking the basic questions which are in the NCERT so that we can, we are just recalling. Then I will be taking the extra questions also from the other books. Next is bete, factorize. Everyone. Chaliye, shabash. Factorize karo. You are having the different identities. Just 1 minute. And everyone, beta, you are going to enter in the class by your own name. Yes, Jasleen and Dhiren. Bolo Dhiren, kya baat hai? Ma'am, answer. Just Dhiren, hamari class mein koi Harman hai? No, ma'am. आंसर रुक जा धीरेन. जसलीन स्विच ऑन योर वीडियो.
वीडियो ऑन करोगे तो मैंने अनम्यूट करना, नहीं तो नहीं करना, बस बात खत्म। हाँ जी चलो धीरे नाम से बोलो। I'm 3x plus y 3x plus y। Now students, you have done the identity a plus b whole square, a minus b whole square, right? तो आपने बेटा देखना है कि कौन सी आइडेंटिटी लग सकती है यहाँ पर। Minus square can be written as 3x whole square plus means this is a square plus b square plus 2 into a into ये बन गया 6xy। तो ये कौन सी आइडेंटिटी हो गई, a square plus b square plus 2ab। And our question is factorize the following using appropriate identities. So by using this identity a square plus b square plus 2ab which is equal to a plus b whole square, this you very well know, this will be 3x plus y whole square। इसको यहाँ नहीं छोड़ना, span करके लिखना है answer। ठीक है, इसी तरह से बेटा देयर इज नेक्स्ट क्वेश्चन इन विच ए माइनस बी होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी लगती है। जल्दी से देखिए इधर, आई विल डिस्कस। इसको लिख सकते हैं 2y होल स्क्वायर प्लस 1 स्क्वायर माइनस 2a इनटू b। सो दिस इज व्हाट, a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर माइनस 2ab, दैट इज a माइनस b होल स्क्वायर। इसको आगे फर्दर लिखेंगे 2y माइनस 1 2y माइनस 1। देन बिफोर गोइंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, यू हैव द क्वेश्चंस इन विच यू हैव टू फैक्टराइज, इन विच यू हैव टू डू द फैक्टराइजेशन बाय स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म। जैसे आई विल गिव यू वन क्वेश्चन 3x स्क्वायर माइनस x माइनस 4, इसको करो सॉल्व, कैसे करोगे। Now here no identity of a plus b whole square, a minus b whole square can be applied. So how to factorize this? This can be factorized by splitting the middle term. Hurry up. Try to solve it. Dhiren, Dhiren, yes ma'am, हमारी क्लास में कोई दीक्षा है? No ma'am, तो सारे बच्चों के नेम भी याद है, थोड़ा डाउट था बिकॉज़ आई आल्सो नो दैट देयर इज नो दीक्षा, आई डोंट नो व्हाट द पीपल इज आर अप टू, एंटरिंग विद द फेक आईडीज, डिस्टर्बिंग द टीचर, क्या है। पढ़ाएंगे यही देखते रहे कि कोई फेक एंट्री आके कुछ। एनीवेज everyone, you all will point, I have told you earlier, you all will pin the board only, okay? So how many of you have done this? Only one, Dhiren, has done this. What about others? Yes, Yug, hanji beta, Yug, camera on karna hai, ha theek hai, chal bol ma'am. 3x minus 4 into x plus 1, 3x minus 4 into x plus 1, bilkul theek hai everyone. Let us revise how to find the factorize by splitting the middle term. Dekhiye iske sath x ke sath kya hai, minus minus 1, iska matlab hamara sum kya hai, minus 1, matlab do numbers aise jinko plus karke kya aana chahiye, minus 1। एंड वॉट इज द प्रोडक्ट, प्रोडक्ट क्या होता है, ये जो कॉन्स्टेंट है, चाहे माइनस है तो माइनस का नंबर लेंगे, प्लस है तो प्लस का,
minus 4 into 3, that is minus 12. Now there we have to take two numbers whose जब जिनको plus करे minus 1 आए, जिनको multiply करे तो minus 12 आए. This is very easy. 4 minus 4 plus 3, दोनों को plus करेंगे तो minus 1 आता है, multiply करेंगे तो minus 12. Minus 4 and 3 is the pair. So 3x square minus 4x plus 3x minus 4 माइनस फोर एक्स प्लस थ्री एक्स. अब दो बातें हैं, इसको आप ऐसे भी लिख सकते थे प्लस थ्री एक्स माइनस फोर एक्स, लेकिन अगर आपने ऐसे नहीं लिखा ठीक है तो इन दोनों में से क्या कॉमन है, एक्स. क्या कॉमन है बेटे, एक्स. तो क्या बचेगा, थ्री एक्स माइनस फोर. अब ये बचा, इन दोनों में से कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा हमें, कुछ भी कॉमन नहीं है तो क्या कॉमन लेंगे, प्लस वन. बाय प्लस वन बिकॉज थ्री एक्स हमें पॉजिटिव ही चाहिए, फोर हमें नेगेटिव ही चाहिए, तो प्लस वन कॉमन थ्री एक्स माइनस. सो थ्री एक्स माइनस फोर बाहर चला गया, यहां से क्या बचा, एक्स प्लस वन. सो डू द प्रैक्टिस ऑफ, जैसे फैक्टराइजेशन ऑफ द मिडिल टर्म की प्रैक्टिस करो from the different questions from the different books. Okay, just wait. चलो आगे भले आइडेंटिटी करते हैं बेटे. देन नेक्स्ट आइडेंटिटी वी हैव ए प्लस बी प्लस सी होल स्क्वायर. ए प्लस बी प्लस सी होल स्क्वायर, दैट इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस टू बी सी प्लस टू सी ए. जैसे बच्चे आपको बोला था जब हमने लास्ट टर्म में सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम चैप्टर किया, तब आपको बोला था कि जस्ट लर्न द फॉर्मूलाज बाय हार्ट. ये फॉर्मूलाज बेटे अच्छे से लर्न कर लो, अगर आपके फॉर्मूला सही है, आपको लर्न है, तो कितने क्वेश्चंस तो इजीली हो जाएंगे. एंड इन द एग्जाम देयर वर नॉट मच डिफिकल्ट क्वेश्चन. कई क्वेश्चन तो सीधे सीधे थे, सीधा फॉर्मूला लगाओ और आंसर. लेकिन अगर फॉर्मूला ही गलत है, नोबडी कैन हेल्प यू. Similarly, in this case, sometimes question comes very easy, but if you don't know the identity or if you apply the identity wrong, minus ki jagah plus, plus ki jagah minus, then again, nobody can help you. So, agar toh teeno term positive aa jaye, karna nahi hai, sirf sun lo. Phir toh koi problem nahi hai. A ये B है, ये C है, आइडेंटिटी लगाएंगे और सॉल्व कर लेंगे. व्हाट इफ वी हैव द क्वेश्चन लाइक 2x माइनस y प्लस z होल स्क्वायर. अब हमने तो प्लस वाली आइडेंटिटी की है, यहाँ बीच में माइनस आ गया, तो जैसे हमने अपनी x प्लस a x प्लस b वाली आइडेंटिटी में माइनस को ब्रैकेट के अंदर किया था, वैसे ही इसलिए करना है. देख लो 2x plus minus y plus z whole square. Now here what is our a? 2x. B minus y. C is z. मतलब अब b की जगह पे क्या लेना है हमने, minus y. करो. Then I will do, then you will match your answer. शाबाश. As I told you earlier also, beta, your exams are going to be conducted offline. School में होंगे papers, so take your studies very seriously. किसी गलत फैमिली में मत रहना.
क्योंकि आप टीचर्स पे तो बिलीव नहीं करते, अपने जो विम है आपके दिमाग में गलत फहमियां हैं इधर उधर से वो आप उस पर बिलीव करते हो क्योंकि आप चाहते हो ऐसे, बट ऐसे होगा नहीं. योर टीचर्स आर कॉन्स्टेंटली, अदर टीचर्स ऑल्सो माइट बी टेलिंग यू दैट योर एग्जाम्स आर गोइंग टू बी कंडक्टेड ऑफलाइन बेटा, सो प्लीज इट्स अ रिक्वेस्ट, यू नो नीड टू क्राई फॉर दैट. इट इज गुड, यू आर स्टडिंग नाउ डेज, यू आर डूइंग हार्ड वर्क राइट, तो पढ़ रहे हो, ये कोई टेंशन नहीं. और वैसे भी मजा कहाँ आता है ऑनलाइन पेपर देके, फ्री के नंबर खुद पढ़ो, खुद पता चले हम कहाँ स्टैंड करते हैं. अभी नहीं मैं अनम्यूट कर रही हूँ, आंसर तुम दोनों दे रहे हो, मैं लिख रही हूँ फटाफट से, जस्ट मैच. व्हाट अबाउट अदर्स, ओनली यू एंड धीरेन इज एक्टिव इन माय क्लास, व्हाट अबाउट अदर्स. आपकी मर्जी है बच्चे, अब ऑनलाइन में मैं कितना ही कह सकती हूँ आपको. सो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस टू इंटू ए इंटू बी, बी इज माइनस वाई, प्लस टू इंटू बी सी, माइनस वाई इंटू माइनस जेड, प्लस टू इंटू सी ए, टू इंटू जेड इंटू टू एक्स राइट. इट विल बिकम फोर एक्स स्क्वेयर माइनस का स्क्वेयर प्लस प्लस वाई स्क्वेयर प्लस जेड स्क्वेयर माइनस फोर एक्स वाई प्लस टू वाई जेड प्लस फोर जेड एक्स. आई होप एवरी वन हैज गॉट द सेम आंसर. Right? So in the revision, beta, we cannot take all the parts. So I will be taking just one or two parts related to this so that you can have your practice. Now you do this. Do this, Sam. Hurry up. कर लिया बेटे, अगेन माइनस है 1/4 a प्लस माइनस 1/2 प्लस 1 होल स्क्वायर. पिछले क्वेश्चन जैसा ही है, अब यहां पर जो y है वो क्या है, माइनस 1/2 a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस c स्क्वायर प्लस 2 इंटू a into b plus 2 into b into c plus 2 into c into a, 1/16 a square plus 1/4 b square plus 1, ये 2 2 से गया, minus ab by 4, ये 2 2 से गया, minus b plus a by. So those who have done, just match your answer with my answer. So similarly, the question can come to you in which like this, 3a minus 7b minus c. In this term, both the terms are negative. इसको कैसे लिखोगे? 3x 3a plus minus 7b plus minus c. इसमें जो b है वो भी नेगेटिव, c है वो भी नेगेटिव.
So I hope it is clear to you how to do these type of sums. Yes. So what we have done in this question, we have been given the left hand side of the identity and we have solved it. And the answer is as per our right hand side. ठीक है, अब इसके बाद बेटा हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कैसा है, जिसमें हमें इस आइडेंटिटी की राइट हैंड साइड की फॉर्म दी है, हमने उसको कन्वर्ट करके किस फॉर्म में आंसर देना है एज पर आर लेफ्ट हैंड साइड. सो फोर एक्स स्क्वेयर प्लस नाइन वाई स्क्वेयर प्लस 16z स्क्वायर नाउ बेटे एंड इन द क्वेश्चन इट इज रिटन ओनली फैक्टराइज. अब इतने सारी टर्म्स है इस क्वेश्चन में और लिखा है फैक्टराइज. अब आपको ऐसे ही क्यूब वाला क्यूबिक वाले में भी फैक्टराइजेशन है या कोई भी स्क्वायर वाले राइट हैंड साइड गिवन हो उससे लेफ्ट हैंड साइड पे जाना है, उसके लिए आपको आइडेंटिटीज लर्न होनी चाहिए. अब आपको आपने क्वेश्चन देखा, आपको दिख रहा है यहाँ एक्स वाई है, वाई जेड है, जेड एक्स है, तो इट शुड क्लिक इन योर माइंड कि ये ऐसी आइडेंटिटी है ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए वाली. तो क्या ये बनता है ए स्क्वायर फोर एक्स स्क्वायर को लिख सकते हो आप टू एक्स होल स्क्वायर प्लस थ्री वाई होल स्क्वायर प्लस फोर जेड होल स्क्वायर, यस और नो? ए स्क्वायर प्लस ए क्या है 2x, b इज 3y, c इज 4z. अब इधर देखिए आगे हमारी आइडेंटिटी में है प्लस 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 बस, बट हियर इन अवर क्वेश्चन वी हैव माइनस माइनस. इसका मतलब ये है इन दोनों टर्म में कॉमन वेरिएबल कौन सा है बेटे, z. इसका मतलब ये है कि जो हमारी z वाली टर्म है, मतलब जो हमारी थर्ड टर्म है वो कैसी है, नेगेटिव. बेसिकली जो हमारी z वाली टर्म है मतलब 16z होल स्क्वायर को हम लिखेंगे माइनस 4z होल स्क्वायर, क्योंकि यहां तो ये बनेगा स्क्वायर, ये स्क्वायर बना तो माइनस का स्क्वायर पॉजिटिव, 4 का स्क्वायर 16, z का स्क्वायर z स्क्वायर. बट अगर मैं इसको 4z लेके ही चलती हूं तो यहां पर मुझे माइनस नहीं मिलेगा. अगर माइनस नहीं मिलेगा तो जो हम फॉर्म अपने क्वेश्चन को की फॉर्म चेंज करेंगे तो वो उसको सेटिस्फाई नहीं करेगा. सो दैट्स व्हाई यू हैव टू सी दैट इफ द टू टर्म्स, और ऐसा नहीं होगा कि एक ही टर्म में नेगेटिव होगा, दो टर्म्स में कम से कम नेगेटिव होगा, चाहे ये दो टर्म्स हो चाहे ये दो टर्म्स हो. जो दो टर्म्स में नेगेटिव है उसमें कॉमन वेरिएबल देखोगे, कॉमन वेरिएबल इज जेड, तो जेड वाली टर्म के साथ नेगेटिव लगाओगे. अब देखो ए, इसका मतलब जो हमारा सी है वो क्या है, माइनस फोर जेड, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस टू इंटू ए इंटू बी प्लस टू इंटू बी इंटू सी प्लस 2 into c into a. अब देखिए ये सेटिस्फाई कर रहा है, 3 2 6 2 12 xy plus 12 xy, 4 3 12 2 24 24 yz with minus sign. Yes, we have one minus sign. 4 2 8 2 16 16 minus sign है. Yes, plus minus minus 16 zx. So ultimately this becomes this which identity? It became a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ca, which is equal to a plus b plus c square. इसको कैसे लिखोगे, 2x प्लस 3y, दो साइन इकट्ठे नहीं लिखते, 2x प्लस 3y माइनस 4z होल स्क्वायर. ओके,
Now I'll take the next part quickly. ये देखिए बेटा, अब इसमें हमने देखा 2x square. 2 is not the root of any number, but 2 is the root of its own root. 2 को हम लिख सकते हैं root 2 का square. और यहाँ भी हमें कहीं ना कहीं root 2 दिख रहा है. और 8 भी किसी number का square नहीं होता, but 8 is the square of 2 root 2. 2 का square 4, root 2 का square 2. तो ये चीजें आपको अपने प्रैक्टिस करके एक मिनट में आपके माइंड में क्लिक होना चाहिए. और यहाँ पर कौन से टर्म्स के साथ नेगेटिव है, ये दोनों में कॉमन वेरिएबल कौन सा है, एक्स. इसका मतलब जो आपका फर्स्ट टर्म है रूट टू एक्स होल स्क्वायर, आप 2x square को कैसे लिखोगे, रूट टू एक्स होल स्क्वायर, और वो कैसा है, नेगेटिव, क्योंकि इन दोनों में कॉमन वेरिएबल x है. मतलब फर्स्ट वाला x वाले वेरिएबल जो नंबर है वो कैसा है, नेगेटिव. प्लस y स्क्वायर प्लस 2√2z² 2 का स्क्वायर 4, रूट 2 का स्क्वायर 2, सो 4 2s are 8z² ऐसे क्वेश्चन आते हैं पेपर में. प्लस a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस c स्क्वायर प्लस 2 a into b plus 2 into b into c plus 2 into c into a. I hope you all are understanding. Satisfy हो रहा है, पहले ये देखें. 2 minus 2√2xy आ गया, -2√2xy. 2 2s are 4, 4√2yz plus 4√2yz plus minus minus 2 2s are 4, √2 into √2 2, 4 2s are 8, -8zx आ गया. ये सेटिस्फाई हो गया. तो ये कैसी आइडेंटिटी है, a square plus b square plus c square plus 2ab 2bc 2ca, where our a is -√2x, b is y, and c is 2√2z. So it will be a plus b plus c square. Answer. Is it clear? So beta, exercise can 2.5 only. We will continue tomorrow. For 3-4 days, we are going to discuss this only. The questions from the NCRT and the extra questions. So, jitne questions aaj kiye hain, iske jaise question aap apne extra books mein se revise karo, then only it will help you. Dobara baar baar nahi karne padenge. Theek hai? Take care everyone. See you tomorrow.